उत्तराखंड में गंगोत्री और यमुनोत्री यात्रा पर संकट के बादल मंडराने लगे हैं। मौसम विभाग ने 16 और 17 जुलाई को भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। इस चेतावनी के बाद प्रशासन ने तीर्थ यात्रियों को यात्रा न करने की सलाह दी है। यमुनोत्री धाम में हम लोगों ने कल ही मैसेज पहुंचा दिया है पूरे क्षेत्र में कि 15 तारीख तक लोग कोशिश करें कि वापस आ जाएं या फिर वहीं पर अपने आप को कैंप करें। मार्ग में कम से कम 16-17 को मार्ग में ना लोग रहें। तो इसका मैसेज हमारा कल ही चला गया है दोनों क्षेत्र में और ये मैसेज लोगों को मिल भी गया। तीर्थ यात्रियों का भी मानना है कि हालात खराब हो रहे हैं। गंगलानी से आगे बंगेली पड़ता है, बंगेली से आगे बारिश की वजह से कटाव हो चुका है, पहाड़ कट रहे हैं, लोग जाने के लिए पत्थर घेर के जा रहे हैं और गंगा जी अपना कटाव करती जा रही है पहाड़ों का रास्ता। बिल्कुल मतलब अगर यही रफ्तार है तो एक दिन में रास्ता खत्म हो जाएगा रात में। हालांकि प्रशासन दावा कर रहा है कि यात्रा जल्द शुरू होगी। आपदा प्रबंधन विभाग भी दावा कर रहा है कि टूटी सड़कों को जल्द दुरुस्त कर लिया जाएगा। जान माल की सुरक्षा के लिए यात्रा मौसम के मिजाज को देखते हुए रोकी गई है। चारधाम यात्रा बंद नहीं की गई है। चारधाम यात्रा पूरे पहाड़ की आर्थिकी की रीढ़ है। उत्तराखंड में पिछले साल आई आपदा की खौफनाक तस्वीरें आज भी लोगों के जहन में हैं। ऐसे में मौसम विभाग की चेतावनी को हल्के में लेने की गलती नहीं की जानी चाहिए। न्यूज़ एक्सप्रेस के लिए देहरादून से राजेश वर्मा की रिपोर्ट।